गाय और उसका बच्चा शहर में एक छोटे से घर में रहते थे। बच्चा शरारती था और रोज इधर उधर घूमने निकल जाता। एक दिन गाय ने देखा कि बच्चा गायब है। उसने चारों तरफ ढूंढा, लेकिन बच्चा कहीं नहीं मिला। तभी उसने देखा कि गिडन पर उसका बच्चा रस्सी से बांधकर ले जा रहा है। गाय ने हिम्मत नहीं हारी और पुलिस को फोन किया। पुलिस तुरंत आई और गिडन पर को रंगे हाथों पकड़ लिया। गाय और उसका बच्चा फिर से खुशी खुशी अपने घर लौट गए। यह क्या? आपने अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?